तो आप लोगों ने फीमेल हैंकी देखा कितना प्यारा होता है? देखा कभी फीमेल हैंकी? ये देखो। तो इस पे आप देखो बॉर्डर बना हुआ है, फ्लावर्स बने हुए हैं, कितना स्वीट, कितनी प्यारी चीज। इसको गंदा करने का मन ना करे, पता है ये डिजर्व नहीं करता है। मेरा नाक बह रहा हो, मैं ऐसा कर लूंगा, इस पे नहीं लगाऊंगा। इतनी इतनी अच्छी चीज बनाई है। और हम मर्दों के हैंकी देखें, ये क्या साइज है? ये क्यों है? ये किसको छींक आ रही है इतनी बड़ी? लंगोट बना लूं इसका मैं, क्या करूं? ये घूंघट बना। दोस्तों दुल्हन की एंट्री हो रही है। दिन शगना दा चढ़िया आओ सखियों नी वीड़ा। माँ तो खुले दे के तोरे हाँ बोले